हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। टुडे वी विल स्टडी फर्स्ट फ्लाइट चैप्टर 3 पार्ट 2, द ब्लैक एरोप्लेन। द मून वॉज कमिंग अप इन द ईस्ट बिहाइंड मी एंड स्टार्स वर शाइनिंग इन द क्लियर स्काई अबोव मी। हियर राइटर इज सेइंग दैट देयर वॉज नाइट टाइम बिकॉज द मून वॉज कमिंग अप इन द ईस्ट एंड स्टार वर शाइनिंग इन द स्काई। इट मीन्स ऑब्वियसली इट इज नाइट टाइम। देयर वॉज नॉट क्लाउड इन द स्काई। It means that there was the clear sky. I was happy to be alone high up above the sleeping countryside. And here the writer was flying an aeroplane and he was alone. Akela hi uda raha tha. Koi usme yatri nahi thi. I was flying my old Dakota airplane over France back to England. Over France. France se udkar wo England ja rahe the. Flying my old Dakota, वो old Dakota name of plane, तो फ्रांस से होकर वो इंग्लैंड जा रहे थे। I was dreaming of my holiday and looking forward to being with my family. And here the narrator was dreaming of his holidays and looking forward to being with his family. अपनी फैमिली के साथ वो टाइम स्पेंड करना चाहते थे एंड अच्छा सा हॉलीडे इन्जॉय करना चाहते थे। I looked at my watch. Narrator looked at the watch. 1:30 in the morning. रात के 1:30 बजे थे। I should call Paris control soon. उसने सोचा कि वो Paris control room में कॉल करे। I thought. उसने सोचा। As I looked down past the nose of the aeroplane, I saw the light of big city in front of me. उसने देखा कि बड़ा सा सुंदर शहर उसमें lights जल रही है। I switched on the radio and said, Paris control, Dakota, DS 0 88 here. Can you hear me? I'm on my way to England. Over. ये control room में message दे देते हैं। The voice from the radio answered me immediately. DS 088, I can hear you. You out to turn 12 degree west now. DS 088, over. Now he got the response from the radio control room. उसने कहा कि आप वहाँ से 12 डिग्री मुड़िए। I checked the map and the compass, switched over to my second and last fuel tank and turned the Dakota 12 degrees west towards England. According to the control room response, he checked the map, the compass and also see the switch over to his second and last fuel tank. उसने fuel tank को भी देखा and turned the Dakota. उसने According to the control room, radio control room, he turned his aeroplane 12 degrees west toward the England. I will be in time for breakfast, I thought. Here, narrator thought that he will have a great breakfast in the morning. क्योंकि वो एक अच्छा सा breakfast enjoy करना चाहते थे, holiday एक अच्छा सा enjoy करना चाहते थे, अपनी family के साथ रहना चाहते थे. So he was thinking about the breakfast. That he will have a good breakfast in the morning, a good big English breakfast. Kaisa wala? English breakfast means wonderful breakfast. Everything was going well. It was an easy flight. He thought that he will reach on time and it was everything good. The sky was clear. There was no storm. Kuch bhi storm nahi tha. And he thought that everything is going easy. Paris was about 150 kilometers behind me when I saw the clouds. Now he saw the clouds and here Paris was about 150 kilometers behind him. उसके पीछे रह गया। Storm clouds, they were huge. उसने देखा कि sky में stormy clouds है और बहुत ही huge, बहुत बड़ी बड़ी विशाल clouds उसने देखे। They looked like black mountains standing in front of me across the sky. He thought that कि पूरे sky में फैले हुए है black mountains. उसकी रस्ते में उसके स्काई में जो उड़ रहे थे वहाँ उसके सामने उसे दिखे। आई न्यू आई कुड नॉट फ्लाई अप एंड ओवर देम एंड आई डिड नॉट हैव इनफ फ्यूल टू फ्लाई अराउंड देम टू नॉर्थ और साउथ। नाउ ही थॉट दैट, द नैरेटर थॉट दैट कि उसके ऊपर से भी नहीं उड़ सकते। अगर वो उसको पूरा कवर करके राउंड लेंगे तो फ्यूल भी इतना इनफ नहीं है। अब इनफ फ्यूल नहीं है, ऊपर से उड़ नहीं सकते। आई आउट टू गो बैक टू पेरिस, I thought, but I wanted to get home. He did not want to
returned Paris because he wanted to be with his family. He wanted to have a good breakfast. I wanted that breakfast. उसको वो ब्रेकफास्ट की अंदर से डिज़ायर थी कि वो घर पर रहे और अच्छा सा ब्रेकफास्ट खाए. वो पेरिस लौटना नहीं चाहते थे. आई विल टेक द रिस्क. अब उसने रिस्क लेने का सोचा. आई थॉट एंड फ्लू दैट ओल्ड डकोटा स्ट्रेट इनटू द स्टॉर्म. अब उसने स्टॉर्म के अंदर अपने ओल्ड डकोटा को एंटर कर दिया. बिकॉज वो अराउंड नहीं जा सकते. सराउंडिंग अगर लेंगे तो फ्यूल कम था, उसके ऊपर से नहीं उड़ सकते थे. एंड दैट इज़ व्हाई ही टुक दैट रिस्क. और स्टॉर्म के अंदर उसने अपना एरोप्लेन चला दिया. इनसाइड द क्लाउड्स एवरीथिंग वॉज सडनली ब्लैक. क्योंकि वो घने थे, ब्लैक थे, तो यहाँ पर अब सब अंधेरा छा गया. इट वॉज इम्पॉसिबल टू सी एनीथिंग आउटसाइड द एरोप्लेन. द ओल्ड एरोप्लेन जम्प्ड एंड ट्विस्ट इन द एयर. जैसे जंप करने लगा, ट्विस्ट यानी यहाँ वहाँ होने लगा. I looked at the compass. Now he looked at the compass. He wanted to see the position of the compass. I couldn't believe my eyes. The compass was turning round and round and round. When he showed at the compass, the compass was turning round. Round and round and round. It was dead. The compass was dead. वो खराब हो चुका था. It would not work. अब वो काम करेगा नहीं. The compass will not show the right direction. The other instruments were suddenly dead too. I tried the radio. Now he showed the other instrument. जो भी दूसरे काम करने वाले instrument थे उसको देखा. And all the instruments were dead. I tried the radio. अब उसने सोचा कि radio control room में वो बता दे. Paris control, can you hear me? There was no answer. The radio was dead too. The compass, the other instrument, radio were dead. I had no radio, no compass, and I could not see where I was. Now the narrator was confused. Where he was, he didn't know. आसमान में वो किस direction में है, कहाँ पर है, कुछ पता नहीं था. आई वॉज लॉस्ट इन द स्टॉर्म. वो अब स्टॉर्म में लॉस्ट हो गया है. देन इन द ब्लैक क्लाउड क्वाइट नियर मी आई शो अनदर एरोप्लेन. ही कुड सी एन अनदर एरोप्लेन नियर हिम. इट हैड नो लाइट्स ऑन इट्स विंग्स. लाइट्स जो होती है विंग्स में, हम सबको पता है कि जब एरोप्लेन उड़ता है प्लेन में, उसकी जो विंग्स होते हैं उसमें लाइट होती है. बट जो आसमान में उसके पास में एरोप्लेन उड़ रहा था उसमें, उसके विंग्स में लाइट्स नहीं थी. बट आई कुड सी इट्स फ्लाइंग नेक्स्ट टू मी थ्रू द स्टॉर्म. देर वर नो लाइट्स इन द विंग्स. बट हियर नरेटर कुड सी दैट द अनदर एरोप्लेन वॉज फ्लाइंग जस्ट नियर हिम. आई कुड सी द पायलट्स फेस टर्न टूवर्ड्स मी. एंड हियर फ्रॉम द एरोप्लेन ही कुड सी द पायलट्स फेस. दूसरे पायलट का वो चेहरा देख रहा था. आई वॉज वेरी ग्लेड टू सी अनदर पर्सन. तूफान में उसने दूसरे एरोप्लेन में किसी इंसान को देखा. ही बिकेम हैप्पी. ही लिफ्टेड वन हैंड एंड वेव्ड. दैट अनदर पायलट लिफ्टेड वन हैंड एंड वेव्ड. फॉलो मी ही वॉज सेइंग. फॉलो मी वेव करके हाथ को हिला कर बोल रहा था कि फॉलो हिम कि उसको फॉलो करो. He knows that I am lost, I thought. He is trying to help me. Here narrator thought that another aeroplane's pilot knew that the narrator was lost in the storm, and that is why that man is helping him. He turned his aeroplane slowly to the north in front of Dakota so that it would be easier for me to follow him. Uske aage lekar aaya north ki direction mein. Isliye वो इस तरह से करके किया क्योंकि जो ये नरेटर है वो उस पायलट को और उस प्लेन को फॉलो कर सके. आई वॉज वेरी हैप्पी टू गो बिहाइंड द स्ट्रेंज एरोप्लेन लाइक एन ओबीडियंट चाइल्ड. जैसे कि छोटा बच्चा कैसे फॉलो करता है अपने पेरेंट्स को, अपने माता पिता को. इन दिस वे नरेटर फॉलोड दैट अनदर ब्लैक एरोप्लेन. आफ्टर हाफ एन आवर द स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन वॉज स्टिल देयर इन फ्रंट ऑफ मी इन द क्लाउड्स. वो क्लाउड्स में उसके आगे ही था और जो नरेटर है वो उसको फॉलो कर रहे थे. दे वर इन द स्टॉर्म.
वो स्टॉर्म के अंदर ही थे अभी, और जो ये नरेटर है उसको फॉलो कर रहे थे। नाउ देर वॉज ओनली इनफ फ्यूल इन ओल्ड डकोटास लास्ट टैंक टू फ्लाई फॉर 5 or 10 minutes मोर। नाउ ही कुड ओनली फ्लाई ओनली फॉर 5 or 10 minutes, नॉट मोर देन दैट। आई वॉज स्टार्टिंग टू फील फ्राइटन्ड अगेन एंड हियर राइटर अगेन नरेटर फ्राइटन, वो डर जाता है कि 5 or 10 minutes ही अब इसमें फ्यूल है, अब उससे आगे वो उड़ा नहीं सकते। बट देन ही स्टार्टेड टू गो डाउन एंड आई फॉलोड थ्रू द स्टॉर्म। उसने सडनली वो जो अनदर एरोप्लेन था वो नीचे की तरफ जाने लगा, एंड हियर नरेटर ऑल्सो फॉलोड दैट एरोप्लेन टू। सडनली आई केम आउट ऑफ द क्लाउड्स एंड शो टू लॉन्ग स्ट्रेट लाइन ऑफ लाइट्स इन फ्रंट ऑफ मी, एंड हियर ही थॉट दैट देर वॉज नो स्टॉर्म। वो स्टॉर्म्स की बाहर निकल आए और उसके सामने 2 straight lines दिखी, मतलब कि वो एयरपोर्ट के ऊपर थे। इट वॉज अ रनवे, और वो क्या था, रनवे एंड एयरपोर्ट। आई वॉज सेफ। आई टर्न टू लुक फॉर माई फ्रेंड इन ब्लैक एरोप्लेन वॉज गॉन। आई कुड नॉट सी इट एनी वे, एंड हियर नरेटर थॉट दैट ही वुड लाइक टू थिंक दैट अनदर ब्लैक एरोप्लेन्स पायलट के उसने उसको स्टॉर्म में से बचाया, सो ही वॉन्टेड टू थैंक हीम, बट देर वॉज नॉट इन अनदर एरोप्लेन देर, वहाँ पर कोई एरोप्लेन था ही नहीं। आई लैंडेड एंड वॉज नॉट सॉरी टू वॉक अवे फ्रॉम द ओल्ड डकोटा नियर द कंट्रोल टावर। ही वेंट टू द कंट्रोल टावर। आई वेंट एंड आस्क अ वुमेन इन द कंट्रोल सेंटर वेयर आई एंड वॉज हु द अदर पायलट वॉज। ही वॉन्टेड टू आस्क दैट लेडी दैट हु वॉज द अनदर पायलट एंड हु हेल्प्ड हिम, कि उसने इसको मदद की वो थे कौन, क्योंकि कंट्रोल रूम में से तो सब कुछ दिखता है। दैट इज़ वाई नरेटर वॉन्टेड टू आस्क दैट लेडी, कंट्रोल रूम में बैठी है वो लेडी को पूछना चाहती थी और थैंक कहना चाहती। नरेटर वेंट टू द कंट्रोल रूम एंड ही आस्क्ड दैट लेडी अबाउट द अनदर ब्लैक एरोप्लेन। वो लेडी से पूछते कि वो दूसरा ब्लैक एरोप्लेन कौन था, किसका था जिसने उसकी मदद की। सी लुक्ड एट मी वेरी स्ट्रेंजली एंड देन लाफ्ड, वो थोड़ा स्ट्रेंजली उसके सामने देखा और हंसने लगी। अनदर एरोप्लेन अप देयर इन द स्टॉर्म, नो अदर एरोप्लेन वर फ्लाइंग टू नाइट, योर्स वॉज द ओनली वन आई कुड सी ऑन द रडार। उसने कहा कि मैं तो रडार से देख रही थी, आपका अकेले का ही एरोप्लेन था और कोई स्टॉर्म के अंदर कोई दूसरा एरोप्लेन तो था ही नहीं। सो हु हेल्प मी टू अराइव देयर सेफली विदाउट a compass or a radio and without any more fuel in my tanks. Now there is a question, then who helped? There was no compass, no radio and no connection with control. Who was the pilot on the strange black aeroplane flying in the storm without lights? There were no lights in its wings, uski wings mein to lights nahi thi. Who was that man? Who was that pilot? Who was flying black aeroplane? जो ब्लैक एरोप्लेन उड़ा रहा था वो पायलट कौन था जिसने इसकी हेल्प की थी। बट कंट्रोल रूम की लेडी ने बताया कि देर वॉज नो अनदर पायलट, देर वॉज नो अनदर एयरप्लेन, कि कोई एयरप्लेन था ही नहीं। देन देर इज़ अ क्वेश्चन, हु हेल्प्ड द नरेटर? इट वॉज अ मिरेकल, एक रहस्य है। कभी कभी हमारे जीवन में भी ऐसा हो जाता है कि हमको कहीं एक अदृश्य शक्ति है जो हमको हेल्प करती है, और ऐसे कई सारे किसी इस धरती पर कई सारे ऐसे लोग हैं जो बताते हैं कि उसको इस तरह से हेल्प मिल चुकी होती है। नाउ स्टूडेंट दिस पार्ट्स 5 questions and answers थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट दैट यू हैव टू राइट इन योर नोटबुक। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।